आज के इस नए वीडियो में आपका फिर स्वागत है। दोस्तों आज हम जो है कि रिपेयर करने वाले हैं 29 इंच की टीवी एलजी कंपनी की है। तो इसमें ज़्यादा कुछ फॉल्ट नहीं है, साउंड प्रॉब्लम है। तो इसको आज हम रिपेयर करेंगे। रिपेयर करने से पहले जो है कि सारी गंदगी पहले हम इसको साफ़ करेंगे। तो उसके लिए हम लेंगे अपना एयर ब्लोअर। तो सबसे पहले इसको साफ़ करते हैं, फिर उसके बाद आगे का हम चेक करेंगे। तो पहले मैं इसको साफ़ कर लेता हूँ। चलिए तो फिर मैं कैमरे को पहले सेट कर लूँ। सफाई हो गई है इसकी। अब जो है कि अब सर्किट आप पहले देख लीजिए इसकी। ये सर्किट है इसकी, एलजी कंपनी की टीवी है। और ये रहा इसका पूरा पिक्चर ट्यूब। कवर करने के लिए मुझे काफ़ी पीछे जाना पड़ रहा है। तो ये रहा इसका पिक्चर ट्यूब पूरा। और बाद में मैं इसको आपका जो है कि टीवी का मॉडल नंबर भी दिखा दूंगा। तो ये रहा इसका साउंड सेक्शन से ही फॉल्ट है। तो हम जो है कि चेक करने वाले हैं आखिर क्या दिक्कत है इसमें, जिसकी वजह से साउंड नहीं आ रही है। तो मैं कैमरे को सेट कर लेता हूँ नीचे, ठीक है। तो ये कैमरा मेरा रखने के लिए हो गया है तैयार। तो ये मैंने यहाँ पे इसको रख दिया। और ये जो है कि कुछ हद तक सेटिंग हो गई है। थोड़ा सा मैं इसको स्थिर कर लूँ, ठीक है। ये हो गया दोस्तों। अब हम इसमें लगाने जा रहे हैं पावर को। तो ये पावर का इसका वायर है। तो मैं इसको डायरेक्ट लगाता हूँ सीरीज में। और सॉरी, सीरीज में चलेगा नहीं, तो डायरेक्ट ही। तो ये टीवी ऑन हो गई है हमारी। तो इसको मैं लगाता हूँ अब वीडियो पे। तो ये वीडियो इन हो गया। साउंड आ रही है लेकिन बहुत कम। तो मैं एक अलग से पहले इसमें स्पीकर जोड़ के देख लूँ। तो फिर ये रहा मेरा स्पीकर का वायर। मैं इसको यहाँ पे जा रहा हूँ स्पीकर पे इसके कनेक्ट करने। ये रहा इसका स्पीकर, ये देख सकते हैं ऊपर की तरफ यहाँ पे। तो आवाज़ इसके वैसे वास्तव में कम है। एक बार मैं रिमोट से बढ़ा के देख लेता हूँ। तो फिर दोस्तों एक तरफ का स्पीकर चल रहा है, एक तरफ का स्पीकर अभी नहीं चल रहा है। तो ये सब जो है टीवियाँ स्पीकर के लिए काफ़ी ज़्यादा अपनी जो है प्रसिद्ध हैं। तो मैं दोनों को चेक कर लूँगा यहाँ पे, दोनों पे ऑडियो आ रहा है कि नहीं। तो मेरे हिसाब से इन्होंने कुछ सेटिंग की छेड़छाड़ की है, क्योंकि यहाँ पे दोनों चैनल पे ऑडियो नहीं बन पा रहा है। तो पहले मैं ऑडियो इन कर लेता हूँ, उसके बाद टीवी की सेटिंग पे चलता हूँ, ठीक है। ऑडियो को पहले कम कर दूँ और कोई चैनल दूसरा फिर लगाना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी मूवी का चैनल है तो मुझे कोई दूसरा चैनल लगाना पड़ेगा, ताकि कॉपीराइट का दिक्कत
99। वास्तव में मानव पूंजी एक तरह से अन्य संसाधनों जैसे तो ये हो गया। चलिए चलते हैं सेटिंग पे। तो उसके लिए मुझे चाहिए एलजी का रिमोट, तो मैं पहले एलजी का रिमोट खोज लेता हूँ। संसाधन सीमापुर में रहते। तो फिर दोस्तों मुझे ये जो है कि रिमोट इसका मिल चुका है। ये देख सकते हैं एलजी कंपनी का मेरे पास एक रिमोट है, यूनिवर्सल रिमोट। तो ये रिमोट इसमें काम कर रहा है, मैंने चेक किया। तो चलिए चलते हैं बिल्कुल टीवी के स्क्रीन पर। वहाँ से हमको कुछ सेटिंग करनी है, तो मैं यहाँ काउंटर पहले साफ़ कर लूँ। काउंटर पे कुछ रखा हुआ है, ठीक है। मैं इसको ओपन करता हूँ, चलता हूँ बाहर, ठीक है। चाचा श्याम ने मैट्रिक की परीक्षा। तो दोस्तों ये रही टीवी हमारी, बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रही है। इसमें इस तरफ का स्पीकर चल रहा है यहाँ का, लेकिन इस तरफ का स्पीकर नहीं चल रहा है। तो हम करते हैं कुछ सेटिंग। और कस्टमर का यह भी कहना था कि बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन यहाँ पे कुछ आवाज़ आ रही है। इसका मतलब कुछ और भी फॉल्ट है इसमें। तो ये रिमोट हमारा क्यों नहीं काम कर रहा है। उसके पिता ने उसे अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए राजी कर लिया। तो ये पीछे से रिमोट हमें सर्किट के बाहर निकाला हुआ है, इसलिए थोड़ा सा जो है कि कैचिंग कमज़ोर है। तो सर्किट को हम अंदर कर लेते हैं पहले। हो सकता है इतने पे रिमोट हमारा काम करे। तो ये रिमोट हमारा काम करने लगा है। तो पहले ऑडियो हम कम कर लेते हैं थोड़ा सा। बड़ी टीवी जो है इसको हम 50% पे पहले सेट कर लेते हैं। अब हम मेनू का बटन दबा के इसकी सेटिंग पहले चेक करते हैं। तो ये रिमोट हमारा मेनू नहीं काम कर रहा है। और कोई बटन ओके कर रहा है, ये भी का बटन काम कर रहा है। पाला पोसा करती थी। वह जमींदार के तालाब से मछलियां खरीदती और निकट की मंडी में बेचती थी। वह मछलियां बेचकर एक दिन में केवल 150 रुपए गठिया का रोगी बन गया था। उसकी माँ के पास इतने पैसे नहीं थे कि... तो फिर दोस्तों माफ़ी चाहूँगा कि वीडियो जो है कि मैं आपको ये पूरा नहीं दे पा रहा हूँ, क्योंकि कस्टमर के आ जाने की वजह से टीवी पूरी रिपेयर हो गई, लेकिन जो है कि इसका वीडियो नहीं बन पाया। तो वीडियो जो है कि मैं बाद में बना दे रहा हूँ और बता दूँ फॉल्ट कहाँ से था। तो जो है कि आवाज़ एक स्पीकर में हमारी आ रही थी, दूसरे स्पीकर में नहीं आ रही थी। तो यहाँ पे ये सारे जो काफ़ी सारे प्रिंट जो थे ड्राई थे। और दूसरा चीज़ यहाँ से इसका जो ये जैक है, ये जैक में भी काफ़ी ज़्यादा प्रिंट ड्राई थे। और ये जो है सॉकेट इसका, ये इस तरफ से आप देख सकते हैं, कोई अलग से जो है साउंड लगाने के लिए है। तो ये सॉकेट भी हमारा एक पिन का ख़राब है। तो इसको हमको साटना पड़ा, जिसकी वजह से हमारे दोनों स्पीकर में अब ओके हो चुके हैं। तो मैं आपको अब चेक करा के दिखा देता हूँ। यहाँ पे इसका पावर लगा हुआ है। तो इसमें कोई भी कंपोनेंट ख़राब नहीं था, जैसे कि बस यही छोटे से फॉल्ट, लेकिन खोजने में तो दिक्कत होती ही है। तो ये हमारे दोनों स्पीकर ओके हो चुके हैं। तो कैसे चेक करेंगे, ये देखिए, ये सिर्फ इस तरफ का स्पीकर है। ये वाला स्पीकर सिर्फ चल रहा है इस समय। ये देखिए ये लीड लगाने पे, ठीक है। अब मैं इसमें लीड लगाऊंगा यहाँ पे, तो ये दोनों स्पीकर चलने लगेंगे। इस तरफ का भी स्पीकर चलेगा, इस तरफ का भी, ठीक है दोस्तों। ये हमारा फॉल्ट बिल्कुल ओके हो चुका है। तो वैसे तो ये वीडियो आपको पसंद उतना नहीं आया होगा, लेकिन फिर भी कैसा लगा आप ज़रूर बताएं, अपना राय हमें ज़रूर दें। तो ठीक है, अब ज़्यादा इसमें तो कुछ बता नहीं पाए, इसलिए इस वीडियो को यहीं पे भी रोक दूंगा, क्योंकि अब आगे ज़्यादा आपको बोर नहीं करना चाहता, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।